when omega is greater than or equals to zero. We were trying to find that out. And we actually did what? We tweeted that our function fs is a ratio of polynomials in S, and it was given by m1 plus n1, m2 plus n2, where we treated that m is an even polynomial, n is an odd polynomial, m2 is an even polynomial, n2 is an odd polynomial. So, jo m hai yaha, m1, m2, wo even hai, aur jo n1 aur n2 hai, wo odd polynomials hai. We treated that. और यहाँ फिर हमने इसे रैशनलाइज करके ये देख लिया था कि जो एक्चुअली रियल पार्ट होगा एफ ऑफ जे ओमेगा का वो मात्र इतना होगा. दिस वी हैव डन इन आवर लास्ट क्लास आल्सो. इट विल बी ओनली दिस मच एम वन एम टू माइनस एन वन एन टू डिवाइडेड बाय एम टू स्क्वायर माइनस एन टू स्क्वायर. ठीक है. और लास्ट टाइम हमने ये भी देख लिया था कि m2 square minus n2 square will be positive or greater than zero for omega positive or greater than zero. We have done that. So the only thing we are left with is to was to check whether this function m1 m2 minus n1 n2 will be positive when omega is positive or not. तो हमारे पास एक्चुअली जो चीज चेक करने के लिए बची वो है अ फंक्शन ऑफ, लेट मी कॉल दैट अ फंक्शन ऑफ जे ओमेगा विच इज एम वन एम टू माइनस एन वन एन टू. ठीक. एंड आई टोल्ड यू दैट इवन फंक्शन इन टू एन इवन फंक्शन is an even function. So even polynomial into an even polynomial will give you only an even polynomial. Similarly, when you multiply two odd polynomials, this is an odd polynomial, this is also an odd polynomial, this will also give you an even polynomial. How? So suppose maan lijiye n1 jo hai wo koi odd polynomial hai is tarike se s ki power 5 plus s ki power 3 plus 2s. So you can always take s common. तो n1 को हम ऐसे लिख सकते हैं s into s की पावर 4 plus s square plus 2. अब देखिए, now this has become an even polynomial multiplied by an s. Same thing can be done with n2 also. And when you multiply n1 and n2, s will multiply with s will again become s square. Therefore, if you multiply two odd power polynomials of s, you will also get even. You will also get an even polynomial. So, even polynomial का मतलब क्या है कि we will have powers of s which will be multiples of 2. ठीक है. तो मैं इसे लिख सकता हूँ actually a जो है वो function है किसी omega square का. Right? I can always write it in this form. J omega नहीं, J omega तो s होता है. I will have everything in s square form because everything is even. तो a को omega square के form में लिख सकते हैं. तो जो m1 m2 है माइनस n1 n2, m1 m2 माइनस n1 n2 एट s इक्वल्स टू j ओमेगा, तो वो इस फॉर्म का होगा. और आप देखेंगे कि सारी पावर्स स्क्वायर, क्वाड्रेटिक्स, पावर सिक्स, क्विंटिक इस तरीके से चल रही है. ओके. नाउ द थिंग इज वी विल जस्ट रिप्लेस ओमेगा स्क्वायर बाय x. जब हम ऐसा फंक्शन बना लेंगे उसके बाद हम केवल ओमेगा स्क्वायर को x से रिप्लेस कर देंगे एंड कॉल दैट एज px. ओमेगा स्क्वायर को x से रिप्लेस करने के बाद पुटिंग x ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू x सिंपली वी विल राइट दैट a ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल्स टू px. एंड नाउ व्हाट इज हैपनिंग इज वी वांट दैट ये जो px है should be greater than equals to zero for x greater than equals to zero. बस इतनी चीज चेक करने के लिए रह गया हमारे पास. तो जो भी फंक्शन दिया होगा उसे सबसे पहले तो हमें px के फॉर्म में लाना होगा. और px के फॉर्म में लाने के बाद we will just have to then check, whether px is greater than equal to zero or not for x greater than equal to zero. Okay, this is what we will have to do.
तो मान लीजिए x इज अ रियल नंबर. अब हम कुछ एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं वेदर दिस इज ट्रू और नॉट, दैट पी एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो फॉर एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. लेट अस चेक दिस. तो कई अलग अलग तरीके के फंक्शंस हो सकते हैं. सबसे पहला फंक्शन देखिए, एक्सक्यूज मी, पी एक्स इज इक्वल टू जीरो. या दिस ऑलवेज फॉलोज दैट फॉर एनी एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो दिस फंक्शन विल बी, तो पी एक्स विल ऑल्सो बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. ओके, तो दिस इज ऑल्सो ट्रू, दिस इज ऑल्सो पॉसिबल. लेट मी जस्ट कम डाउन. We have x as a real number, remember. Why we have x as a real number? क्योंकि जब भी आप s, which is equals to j omega, की कोई even power लेंगे, which is 2n, it will always give a real value. That's why x is indeed a real value. ठीक है, अब आप एक और function देखिए, px is equals to x plus 1 into x plus 2. px is equals to x plus 1 into x plus 2. अब हमें ये देखना है क्या ये हमेशा पॉजिटिव होगा फॉर x greater than equals to 0. तो अब इसके रूट्स चेक कर लीजिए. यू चेक रूट्स. केवल रूट्स चेक कीजिए. तो इसके रूट्स कैसे है? तो एक रूट हुआ by putting x plus 1 equal to 0, you will get x equals to minus 1. दूसरा रूट हुआ, x plus 2 equal to 0 gives x is equals to minus 2. तो we have got that. अब देखिए इनमें से आप x की जगह कोई भी पॉजिटिव वैल्यू लगाइए, this will never become negative. This will never become negative. Therefore, ये जो फंक्शन है ना, ये कभी भी नेगेटिव नहीं होगा फॉर पॉजिटिव वैल्यू ऑफ x. तो हमें एक चीज यहां पता चल गई. मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन है पी एक्स इस फॉर्म का, एक्स प्लस अल्फा, एक्स प्लस बीटा, एक्स प्लस गामा. इस तरीके से एक फंक्शन है, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा. तो हम जानते हैं कि एक्स प्लस अल्फा को हम एक फैक्टर बोल सकते हैं, इज अ फैक्टर. किसका? पी एक्स का. और अगर आप इसको इक्वल टू जीरो रख देंगे, इट विल गिव यू रूट्स. तो एक्स इज इक्वल टू माइनस अल्फा इज अ रूट. ठीक है, तो अब एक रेड मार्क में हम चीज लिख सकते हैं कि जब भी हमारे पास अपने पीएक्स के रूट्स नेगेटिव होंगे, तो पीएक्स हमेशा पॉजिटिव होगा फॉर पॉजिटिव वैल्यू ऑफ एक्स. तो यहां हम लिख सकते हैं, इफ रूट्स ऑफ px आर नेगेटिव, एक और चीज साथ में, रियल नंबर्स, नेगेटिव रियल नंबर्स, देन px विल बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू जीरो फॉर x ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. एंड यू कैन एक्चुअली प्रूव दैट, ट्राई दैट, व्हाट एवर यू वांट टू डू. देख लीजिए, मैं मान लीजिए x प्लस 0.2 ले रहा हूं और x प्लस 1 ले रहा हूं. तो देख लीजिए, किसी भी वैल्यू ऑफ एक्स जो कि पॉजिटिव है, पॉजिटिव वैल्यू ऑफ एक्स के लिए ये वैल्यू कभी नेगेटिव नहीं होगी. तो एक चीज हमारे पास आ गई, इफ रूट्स ऑफ पी एक्स आर नेगेटिव रियल नंबर्स, तब हमारे पास जो हमें फंक्शन दिया है, इट विल बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो फॉर एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो. ठीक है, अब एक और चीज है. अगर हमारे पास फंक्शंस कुछ इस तरीके के हुए तो क्या करेंगे? ये देखिए, नाउ आई एम टेकिंग पी एक्स इज इक्वल्स टू एक्स माइनस वन माइनस जे वन मल्टीप्लाइड बाय एक्स माइनस वन प्लस जे वन. ठीक, इट्स लाइक दिस. तो अब आप कहेंगे कि सर ये नेगेटिव
रूट्स कैसे आ गए, तो इट इज नॉट एफ एस, ये नेटवर्क फंक्शन थोड़ी नहीं है, ये नेटवर्क फंक्शन का कोई अलग से फंक्शन ले लिया आपने, इट इज समथिंग लाइक दैट. तो वी कैन हैव रूट्स ऑन राइट हाफ ऑफ एस प्लेन, डोंट वरी अबाउट इट, एटलीस्ट फॉर पी एक्स वी कैन हैव. ठीक है, ये कोई एफ एस थोड़ी है या नेटवर्क फंक्शन या ड्राइविंग पॉइंट फंक्शन नहीं है, इसलिए वी कैन हैव रूट्स ऑन राइट साइड ऑफ एस प्लेन फॉर पी एक्स. नाउ इफ यू टेक, जैसे इसको मल्टीप्लाई कर दें आप, तो वी हैव एक्स माइनस वन हेयर, एक्स माइनस वन हेयर, तो इस पी एक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं, इट इज एक्चुअली इक्वल्स टू एक्स माइनस वन का स्क्वायर, ए स्क्वायर माइनस जे वन का स्क्वायर, तो जे वन का स्क्वायर हो गया प्लस वन एक्चुअली. ठीक है, एक्स माइनस वन का स्क्वायर माइनस जे वन का स्क्वायर. तो आप देखिए ये टर्म हमेशा पॉजिटिव होगा, इट इज अ स्क्वायर ऑफ सम टर्म प्लस वन. तो फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ एक्स, for all values of x greater than equal to 0, px will be greater than equal to 0. तो यहाँ से observation जो आई, उसमें हम ये बोल सकते हैं that px will be greater than equal to 0 for x equals to greater than equal to 0 if it has roots in right hand side of s plane. Okay. If it has roots in right hand side of S plane. गौर से देखिए, I have written if it has roots in right hand side of S plane. तो ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? देखिए, एक था हमारे पास factor x minus one minus j one. अगर मैं इसको zero के equal करूँ, तो what I'll get is x is equals to one plus j one. और एक था हमारे पास factor x minus one plus j one equal to zero. तो यहां से हमारे पास आएगा x is equals to 1 minus j1. और अगर आप इसे s plane में प्लॉट करेंगे, if you try to plot this in s plane, तो एक है 1 plus j1, ये मान लीजिए हमारे पास sigma axis है, ये j omega axis है, तो 1 plus j1 एक ये हो गया, एक होगा 1 minus j1. हमेशा राइट साइड में रूट्स आने चाहिए. ये देखिए, we have roots on right hand side of s plane. तो अगर आपके पास imaginary roots हैं, तो ये देखिए कि इट शुड कम ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ एस प्लेन. अगर रियल है तो इट शुड कम ऑन द नेगेटिव साइड. तो रियल रूट्स ऑलवेज नेगेटिव होने चाहिए और इमेजिनरी रूट हमेशा राइट हैंड साइड ऑफ एस प्लेन में होने चाहिए. एक हम काउंटर एग्जांपल लेते हैं कि चलिए नहीं, हम चेक करके देखते हैं कि अगर मान लीजिए रूट्स जो है हमारे वो राइट हैंड साइड में नहीं, लेफ्ट हैंड साइड ऑफ एस प्लेन में है. तो एक एग्जाम्पल उसका ये हो सकता है, इसी का काउंटर एग्जाम्पल ले लेते हैं. x plus 1 plus j1, x plus 1 minus j1. Okay, we can have it in this form. Now we have x plus 1 ka square plus 1. Okay, so ye to positive ho gaya, this will always be positive. और ये इसमें प्लस वन ऐड हुआ है, तो यहां से एक और चीज आई, ये आप लिख लीजिए दैट पी एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा फॉर एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो इफ इट हैज कॉम्प्लेक्स रूट्स एनीवेयर. तो ये बड़ी चीज आई नोट करने वाली. अगर रियल पार्ट है केवल, तो आपको चेक करना है कि वो नेगेटिव है या नहीं, और अगर कॉम्प्लेक्स रूट्स है तो इट इज वेरी गुड फॉर अस. वो कहीं भी हो, इट विल गिव अस px greater than equal to 0 for x greater than equal to 0. ओके, लेकिन रियल के लिए हमें बहुत सचेत रहना पड़ेगा. कॉम्प्लेक्स आ गई, हमारे लिए काम कम हो गया, लेकिन अगर रियल रूट्स आई है तो वी हैव टू चेक, कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक रियल रूट पॉजिटिव है जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम हो जाएगी. तो आई एम अज्यूमिंग कि मैंने यहां से यहां तक जो भी कवर किया, फ्रॉम हेयर दिस एंड दिस, ये आपको समझ में आ गया है. आई एम नॉट दैट फास्ट. ठीक है, अब एक और एग्जांपल लेते हैं. पी एक्स इज इक्वल्स टू एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू.
ठीक है, टी एक्स इज इक्वल टू एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू। तो आप वैल्यू लीजिए एट एक्स इज इक्वल टू लेट से 1.1, एट एक्स इक्वल टू 1.1, तो यू नो दैट ये वैल्यू एक्चुअली ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है, इक्वल टू तो है ही नहीं, ग्रेटर देन जीरो है। ठीक है, तो 1.1 पे यहाँ वैल्यू लगा के देखें क्या आता है, px ये आ गया 0.1 मल्टीप्लाइड बाय माइनस ऑफ 0.9, तो ये हो गया माइनस ऑफ 0.09 विच इज लेस देन जीरो। तो फॉर अ पॉजिटिव वैल्यू ऑफ x वी आर गेटिंग नेगेटिव वैल्यू ऑफ px, तो ये जैसा फंक्शन हमें चाहिए वो नहीं है। तो वी विल से दैट px ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, x ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो is violated and such functions we will not take in account, such functions we will not take in account। और ऐसा function जो है ना वो f equals to j omega का real part greater than equal to zero when s या omega greater than equal to zero violate करता है, हमें ये नहीं चाहिए, we don't want such functions। हाँ, आप गौर से देखिए, अगर ऐसा होता हमारे पास कोई इस तरीके का function होता, इसमें तो देखिए क्योंकि it has positive real roots, so never allow positive real roots in certain conditions। मान लीजिए दोनों के ऊपर square लगा होता तो हम allow कर सकते थे। तो positive real roots को हम allow नहीं करेंगे केवल एक condition पे। अब ये एक और example देखिए, px is equals to x minus one x plus two, x minus one x plus two। अब आपको साफ पता चल रहा है इट हैज अ पॉजिटिव रियल रूट, और अगर मैं x की जगह 0.5 ले लूं तो ये हो जाएगा 2.5 इनटू 0.5 माइनस 1 इज माइनस 0.5, 2.5 इनटू माइनस 0.5 पॉइंट 1 पॉइंट माइनस 1.25 समथिंग, तो वो नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी। लेकिन अगर मैं इसका स्क्वायर ले लूं तो इसकी पावर पे डिपेंड करेगा, नाउ इट विल डिपेंड ऑन इट्स पावर। तो जो रियल रूट्स पॉजिटिव होंगे उनकी पावर को चेक करना होगा, कहीं उनकी पावर ऑड तो नहीं है। अगर इवन होगी तो हम बहुत श्योर है कि पॉजिटिव ही हो जाएगा, यू नो दैट। अगर जैसे मेरे पास x माइनस वन की पावर टू एन आई जैसे ही, तो आई नो दैट दिस इज गोइंग टू बी पॉजिटिव एनी वेज, आई विल टेक इट लाइक x माइनस वन की पावर n और फिर उसकी उसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दिए, दिस विल गिव मी अ पॉजिटिव नंबर। तो हमें ये चेक करना है, जो मैंने लास्ट टाइम आपको एक करेक्शन भी बताया था, शायद आपने वो वीडियोस, आई डोंट नो वेदर यू वर एबल टू सी दैट और नॉट, दैट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैन टेक इट एज अ वार्निंग फॉर चेकिंग सच टाइप ऑफ फंक्शन, सो यू कैन टेक इट एज एन इंपॉर्टेंट टेक बैक फ्रॉम दिस लेक्चर, दैट px शुड नॉट हैव, px शुड नॉट हैव पॉजिटिव real roots of odd multiplicity। Because one is an odd number, तो x minus 1 की पावर 1 was a real root of odd multiplicity, we don't allow that, ठीक है, we won't allow that। So if we want our px to be like this, if we want your px to be greater than equals to 0 for x greater than equal to 0, then you have to make sure that this condition is satisfied, this condition is satisfied if px has no positive real roots of odd multiplicity। और इसके अलावा कुछ भी अलाउड है, ऑल अदर आर अलाउड। तो हमें बस ये देखना है, जो भी फंक्शन आपको दिया है आपने देख लिया उसकी अगर नेगेटिव रूट्स हैं, नेगेटिव रियल रूट्स हैं, इट इज फाइन इफ यू हैव कॉम्प्लेक्स रूट अलाउड एनीवेयर, बट इफ इट हैज रियल रूट्स यू हैव टू चेक दैट उस फैक्टर का पावर
एक ऑड नंबर नहीं होना चाहिए, ओके, उस फैक्टर की कोई पावर ऑड नंबर नहीं होनी चाहिए। और ये कंडीशन कि कहीं कोई रियल रूट ऑफ ऑड मल्टीप्लिसिटी तो नहीं है, ऑड मल्टीप्लिसिटी मतलब ये मान लीजिए हमारे पास नेगेटिव रियल पॉजिटिव रियल रूट का मतलब हुआ x माइनस फोर, तो अगर आप इसे जीरो के इक्वल रखेंगे तो x इक्वल्स टू फोर आ जाएगा, विच इज अ पॉजिटिव रियल नंबर, इसकी पावर जो है वो ऑड नंबर ना हो, यानी वन नहीं होनी चाहिए, x माइनस फोर की पावर थ्री नहीं होनी चाहिए, ऐसी चीजें हम अलाउ नहीं करें, फाइन। और इसको टेस्ट करने के लिए you will use what is called as terms test to check whether we have real roots of odd multiplicity or not. We will use terms test. ठीक है, हालांकि exam में आपके जो CT या end semester के exam होंगे उसमें शायद आपको term test की जरूरत ना पड़े, केवल inspection से ही आप पता लगा लेंगे कि, क्योंकि अगर डिग्री थ्री है तो डिग्री थ्री का फैक्टर करना इतना मुश्किल नहीं होता, यू विल बी एबल टू इजीली फाइंड आउट कि स्टर्म टेस्ट लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, आपको पता चल जाएगा कि इसमें कुछ नेगेटिव रियल रूट्स ऑफ ऑड मल्टीप्लिसिटी है। ठीक है, तो अब आप स्टर्म टेस्ट को कैसे लगाते हैं ये सीख लीजिए। यहां तक जो अभी चीजें बताई उसमें मेरे ख्याल से अब कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, है तो आप पूछ सकते हैं कोई भी डाउट है, क्योंकि आप इतनी सुबह अगर आए हैं then you should not be having any doubt in your mind. Please पूछ लीजिए। Okay, if you don't have any doubt, then we will move ahead. So now we will see how we can apply Stern's test. Okay? तो Hurwitz test लगाना सीखा था, उसकी अपनी एक process थी, ठीक है? कि हम ऑड पॉलिनोमियल और इवन पॉलिनोमियल्स अलग कर लेते हैं, फिर डिवीजन शुरू करते हैं डिपेंडिंग ऑन द रेशियोज, जिसमें हाईएस्ट पावर को आप न्यूमरेटर में रखेंगे। तो नाउ वी विल सी हाउ वी कैन डिटरमाइन यूजिंग वन एग्जांपल, वी वुड सी दैट हाउ वी कैन अप्लाई स्टर्म्स टेस्ट। तो सबसे पहली चीज है कि आपके पास गिवन होगा एक पॉलिनोमियल पी एक्स, पहले तो इंस्पेक्शन से चेक करना, अगर आप उसके रूट्स फाइंड कर सकते हैं तो कैलकुलेटर से फाइंड कर लेना ताकि स्टर्म्स टेस्ट लगाना ही ना पड़े। एंड आई कैन नॉट प्रॉमिस यू, आई कैन नॉट अश्योर यू, बट मोस्ट ऑफ द टाइम नहीं लगाना पड़ता है क्योंकि इंस्पेक्शन से ही पता चल जाता है कि रियल रूट्स नेगेटिव पॉजिटिव रियल रूट्स है या नहीं है। ठीक है, तो ये जो पी एन है इसको आप मानेंगे किसी पी जीरो एक्स के बराबर, तो एक्चुअली हम स्टर्म्स पॉलिनोमियल बना रहे हैं, वी आर ट्राइंग टू मेक सीरीज ऑफ स्टर्म्स पॉलिनोमियल। हमने बीएससी ऑनर्स तो किया नहीं है या एमएससी ऑनर्स तो किया नहीं है इन मैथमेटिक्स, तो अगर हमने थ्योरी ऑफ इक्वेशंस पढ़ी होती तो आपको ये अच्छे से समझ में आता। आई एम माई सेल्फ नॉट स्टडीड थ्योरी ऑफ इक्वेशन, बट just for sake of this course you can take it, at least in Stern's polynomial I can help you. So jo polynomial diya hai use aap manenge koi px, theek hai, uske baad aap px ko with respect to x derivative kar le, uska x ka derivative x ke sath derivative le lenge, to you will have dp by dx aur isko aap bolenge p1 of x. तो अभी तक दो पॉलिनोमियल मिले, पी जीरो पी वन, पी वन इज वॉट, पी वन इज नथिंग बट डेरिवेटिव ऑफ पी जीरो विद रिस्पेक्ट टू एक्स। नाउ व्हाट यू विल डू, यू विल टेक पी जीरो डिवाइडेड बाय पी वन, यू विल एक्चुअली डिवाइड इट, ठीक है, और डिवाइड करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके की फॉर्म आएगी, जब आप डिवाइड कर देंगे उसके बाद देखिएगा यू विल गेट अ फॉर्म लाइक दिस, बीटा वन एक्स प्लस बीटा टू, हम डिवाइड कर रहे हैं तो डिवाइड करते हैं इस तरीके की फॉर्म में लाएंगे, बीटा वन एक्स प्लस बीटा टू माइनस पी टू बाय पी वन, तो इन अ वे पी जीरो विल बी इक्वल्स टू व्हाट, पी जीरो विल बी इक्वल्स टू बीटा वन इंटू पी वन इंटू एक्स प्लस बीटा टू इंटू पी वन माइनस पी टू अपॉन पी वन। तो
जैसे ये हुआ कोशेंट, ये तो डिवाइजर है और ये रिमाइंडर है विद अ नेगेटिव साइन, रिमाइंडर विद अ नेगेटिव साइन। तो इस फॉर्म में हम इसको लिखने की कोशिश करें। सिमिलरली जब आप इस फॉर्म में लिख लेंगे तो यू कैन नोट इट डाउन, ठीक है, साथ ही साथ नोट करते जाइए, तो यू विल गेट टू नो जब हम आगे इसको कर रहे होंगे। इसके बाद फिर हम फॉर्म बनाएंगे व्हाट इज P1 बाय P2। देखिए यहां जो रिमाइंडर आया ना, इसका नेगेटिव साइन लेंगे आप P1 बाय P2, और फिर आएगा हमारे पास दोबारा से एक फॉर्म B3x प्लस B4 माइनस P3 बाय P2, और ऐसे हम बढ़ते चले जाएंगे एंड वी विल टेक ट्रैक ऑफ दीज P1, P2, P3, और वी विल टेक ट्रैक ऑफ दीज पॉलीनोमियल्स। ठीक है, अभी तक इतना समझिए कि इस तरीके से हम पॉलीनोमियल्स में ब्रेक कर रहे हैं और ये एक सीरीज मिल जाएगी इस टर्म्स पॉलीनोमियल्स की। एक एग्जांपल लेते हैं, और ये सब क्यों कर रहे हैं, बिकॉज वी वॉन्ट टू चेक वेदर वी हैव पॉजिटिव रियल रूट्स ऑफ ऑड मल्टीप्लिसिटी और ओके, ओनली बिकॉज ऑफ दिस वी आर डूइंग ऑल सच थिंग्स। कैसे पता चलेगा, अब एक एग्जाम्पल लीजिए, गिवन ये एक एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, ठीक है, द एग्जाम्पल इज लेट से px इज इक्वल्स टू x² माइनस 4x प्लस 3, ठीक है, तो ये px हो गया, तो p0 क्या हो गया हमारा, p0 इज x² माइनस 4x प्लस 3, ये हमारा p0 हो गया। व्हाट अबाउट p1, अभी थोड़ी देर पहले बताया p1 क्या होता है, डेरिवेटिव ऑफ p0 विद रिस्पेक्ट टू x, तो dp0 बाय dx इज 2x माइनस 4। एक्चुअली व्हाट वी कैन डू इज वी कैन टेक टू कॉमन, तो यहाँ पे जो भी कॉन्स्टेंट कॉमन आए ना उसे आप हटा सकते हैं, लाइक दिस यू कैन राइट इट एज 2 इनटू x माइनस 2, तो यू कैन कीप दैट योर p1 इज इक्वल्स टू x माइनस 2, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप नहीं हटाते हैं तो, बट यू कैन कीप इट एज इट इज, तो कॉन्स्टेंट का कोई ज्यादा फर्क पड़ता नहीं बिकॉज वी आर इंटरेस्टेड इन रूट्स ओनली, तो यू कैन कीप योर p1 टू बी 2x माइनस 4, नो प्रॉब्लम, बट अगर आप 2 बाहर निकाल लेंगे तो हमारे पास बड़े फैक्टर्स नहीं आएंगे जब हम डिवीजन करेंगे, तो ठीक है, सो नाउ आई विल टेक x माइनस 2 नेक्स्ट स्टेप एंड डिवाइड x² माइनस 4x प्लस 3, ठीक है, तो द मेन आइडिया इज कि आप ये जो x के आगे या जो हाईएस्ट पावर ऑफ x है उसका फैक्टर 1 रखते हैं, इट विल बी गुड। नाउ इसमें हम किसका मल्टीप्लाई करें, देखिए अगर मैं इसमें x का मल्टीप्लाई करता हूं तो इट विल बिकम x² माइनस ऑफ 2x, देखिए, और फिर अगर मैं सबट्रैक्ट करूं तो आई विल बी लेफ्ट विद व्हाट, आई विल सबट्रैक्ट इट, आई विल बी लेफ्ट विद x² से x² कैंसिल, माइनस ऑफ 4 2x, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ 2x प्लस 3। क्या ये अभी हम मैं रुक सकता हूं, नहीं अभी रुकने की जरूरत ही नहीं है, आई कैन ऑल्सो टेक, अगर मैं यहां माइनस 2 का मल्टीप्लाई कर दूं, देखिए x इन माइनस 2 का इधर मल्टीप्लाई कर दूं तो आई विल गेट माइनस 2x ऑल्सो, एंड माइनस 2 इंटू माइनस 2 इज प्लस 4, और फिर माइनस किया तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस, आई विल बी लेफ्ट विद अ माइनस 1 साइन। तो किस फॉर्म में लाना था, मुझे इस फॉर्म में लाना था, यू सी दैट p0 अपॉन p1 इज इक्वल्स टू β1x प्लस β2 माइनस p2 अपॉन p1, इस फॉर्म में लाना था, और ये देखिए हमारे पास फॉर्म आ भी गई। एक्चुअली जो β1 है ना, यहां से ये जो आया है, दिस इज दिस फुल टर्म यहां से यहां तक, तो आई हैव गॉट x माइनस 2, मेरा β2 जो है वो माइनस 2, नो प्रॉब्लम, β1 इज दिस माइनस ऑफ p2, तो p2 इज 1 अपॉन p1 इज p1, ये रहा x माइनस 2। तो आप क्या लेते हैं, हमेशा ये जो रिमाइंडर आता है ना, इसका नेगेटिव साइन लेते हैं p2 के इक्वल, तो एक्चुअली p2 जो होगा वो माइनस 1 के इक्वल होगा, p2 इज माइनस 1 के इक्वल, तो आप देखेंगे माइनस 1 इंटू माइनस विल बिकम प्लस, ठीक है, इन दिस फॉर्म। सो वी विल टेक p2 का साइन रिवर्स किया जाता है, हमेशा जो रिमाइंडर बचे तो यहां लिख लीजिए रिवर्स साइन ऑफ रिमाइंडर्स, और
आप जब तक कंटिन्यू करेंगे इस तरीके के फ्रैक्शंस को जब तक रिमाइंडर जीरो ना हो जाए। तो अब हमारे पास P2 इज इक्वल्स टू प्लस वन, क्योंकि माइनस वन रिमाइंडर था तो उसका रिवर्स साइन किया तो प्लस वन हो, ठीक है, इतना किया। इसके बाद आपको अब क्या करना है, सी क्या था प्रोसेस, अब P1 को P2 से डिवाइड देंगे आप। लेट अस डू दैट। P1 क्या है, आर P1 इज इक्वल्स टू x माइनस टू एंड P2 इक्वल्स टू वन। तो वन को अगर मैं x माइनस टू से डिवाइड देता हूँ तो यू विल सी वन इंटू एक्स इज x, माइनस किया जीरो, नीचे आया माइनस टू, माइनस टू से मल्टीप्लाई किया माइनस टू प्लस जीरो, ठीक है, मेरे पास आ गया। तो वैसे चाहे तो P1 by P2 is equals to x minus 2 plus 0 लिख सकते हैं, लेकिन it gives P3 equals to 0। अब हम रुक गए, ठीक है। तो हमारे पास कितने पॉलिनोमियल्स आए इन टोटल, हमारे पास आया P0, P1, P2, ये पॉलिनोमियल्स आए P0, P1, P2। Now we are going to do a very important step, very very important step। एक टेबल बनाने हैं। X is equals to zero, x is equals to infinity। अब यहां लिखिए हमारा P0 क्या था, आर P0 was, what was आर P0? There it is। P0 was x square minus 4x plus 3, x square minus 4x plus 3, ये तो P0 था। P1 क्या था, x माइनस टू, और P2 क्या था, P2 was 1। तो अब हम ये देखते हैं कि साइन क्या रहेंगे, ठीक है, we will check what will be the signs। Okay, you see x square minus 4x plus 3, x square minus 4x plus 3 में जीरो पुट कर दीजिए, यू पुट जीरो, जीरो पुट करने के बाद ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, बचा थ्री, थ्री का साइन होता है पॉजिटिव, तो P0 is positive at x equals to zero। P1 में आप जीरो पुट कर दीजिए, at x equals to zero, P1 की वैल्यू क्या है, माइनस टू, तो P1 is negative at x equals to zero, and P2 is positive, ठीक है, P2 is positive। Now although we cannot take infinity, but you take x very large, very very large, so if you take x equals to infinity and near to infinity, aap dekhenge ki is term ka ya is term ka kam mahatva reh jayega, x square ka zyada mahatva rahega, isliye it will be positive। aur yahan aap dekhe, if x is let's say 10,000, 100,000, 1 lakh, to ye bhi positive hi hoga, to P1 is also positive and P2 is also positive। अब यहां देखिए कितनी बार साइन स्विच हुआ, तो देखिए एक बार तो ये माइनस प्लस से माइनस हुआ, एक बार स्विच, और एक बार ये माइनस से प्लस हुआ, तो दो बार स्विच। तो हम नंबर ऑफ साइन चेंज देखते हैं, तो यहां लिख रहा हूं मैं नंबर ऑफ साइन चेंजेस, दिस इज टू, ठीक है, और यहां पे यहां से प्लस ही रहा, ये भी प्लस रहा, तो जीरो, और आप इसका सब्ट्रैक्शन लिखेंगे 2 माइनस 0 व्हिच इज इक्वल्स टू 2। तो यहां आपके पास 2 नंबर ऑफ पॉजिटिव रियल रूट्स होंगी, 2 नंबर ऑफ पॉजिटिव रियल रूट्स, आपके पास 2 पॉजिटिव रियल रूट्स आएंगी। तो हम ऐसे पता करते हैं x टर्म्स टेस्ट लगा के, सीरीज बनाई, सीरीज बनाने के बाद x 0 और x इंफिनिटी रख के कितनी बार साइन स्विच हुए हैं। तो साइन स्विच 0 में कितनी बार हुई, माइनस साइन स्विच इंफिनिटी में कितनी बार हुए, यू विल टेक and that will give you a number ki kitne positive roots hain। to yahan pe hamare paas aaye ki we will have 2 positive real roots, aur aap ye karke dekh sakte hain। actually agar aap iska na direct factor karte hain, aapko ye karne ki zarurat bhi nahi thi, question exam mein agar is tarike ka koi polynomial aa jaye, you just do the direct factors of it। to I think iske factors kya banenge, aap dekhiye, ek hoga mere khayal se x minus 1, और एक होना चाहिए x माइनस 3, ठीक है, इट शुड बी समथिंग लाइक दिस। तो यू कैन टेक x स्क्वायर माइनस x माइनस 3x प्लस 3, इट बिकम्स x स्क्वायर माइनस 4x प्लस 3। ये तो क्वेश्चन था। अब देखिए ये भी
एक पॉजिटिव रियल रूट बताएगा और ये भी एक पॉजिटिव रियल रूट बताएगा. तो यू विल नाउ बी एबल टू फाइंड आउट पॉजिटिव रियल रूट्स ऑफ ऑल मल्टीप्लिसिटीज इन दिस फैशन लाइक दिस. ठीक है, सो दिस इज हाउ यू कैरी आउट स्टर्म्स टेस्ट. Although we can also do it for some bigger numbers, but now I would first like to give you a summary of how we can perform for a given positive real, whether that is a positive real function or not, and we will do it in the next part of this lecture only. Okay, we will reconnect and we'll do it in the next part of this lecture. Okay.